मैडम का मेनली क्या प्रॉब्लम था? पीसीओडी, माइल्ड पीसीओडी, आया था उनका, और उनका वो एलर्जी वाला प्रॉब्लम था। एलर्जी इशू था, थायराइड इशू था। ओके, थर्ड का भी मेडिसिन चल रहा था होम्योपैथी वाला। होम्योपैथी का मेडिसिन बहुत ओके चल रहा था। ओके ओके ओके। और ओके, थर्ड का भी था, पीसीओडी भी था। अच्छा, अभी देखा जाए तो ओके, अभी प्रेगनेंसी के लिए भी लगभग कितना दिन का ट्राई था ये वाला? ऑलमोस्ट मोर देन 1 ईयर। मोर देन More 1 than ईयर्स। 1 तो ऐसा हम डिस्पेट परेशान हो गए थे, दैट्स व्हाई। ओके, नाउ प्रेगनेंसी सॉल्व है, कम। ठीक है। फाइनली कम, Okay. गुड न्यूज़ कम। फाइनली आ गया है अभी लास्ट महीना। एक बार आपका रिपोर्ट एक बार दिखाइए काइंडली। जैसे क्या? स्कैन, हाँ स्कैन भी दिखाइए। दैट्स व्हाई 8 weeks से जो यूट्राइन फाइब्रॉइड आया है, ठीक है ना, वो इंटरमीडियल जो फाइब्रॉइड है वो चिंता मत करिए, अभी के डेट में वो परेशानी कुछ नहीं है। दैट्स व्हाई वेरी गुड। ठीक है मैडम, हैप्पी ना? मैडम हैप्पी। चलो, थैंक यू थैंक यू थैंक यू थैंक यू थैंक यू। आपको भी कांग्रेचुलेशन। नहीं, वो तो है सबका, ये वाला, ये सभी का, ये स्ट्रेस सभी का जाता है। थैंक यू।